दोस्तों आइए बात करते हैं कुछ ऐसी होम रेमेडीज़ के बारे में जिसे यूज़ करके अगर आपकी न्यूबॉर्न बेबी को कफ एंड कोल्ड है तो बहुत रिलीफ मिलता है। सबसे पहले आता है स्टीमिंग देने से आपके बच्चे को बहुत रिलीफ मिलता है, लेकिन स्टीमिंग हमें बहुत सावधानी से देनी चाहिए क्योंकि इससे हमारा बच्चा हार्म भी हो सकता है। तो स्टीम देने से पहले ज़रूर सावधान रहें। फिर आता है मस्टर्ड ऑयल एंड गार्लिक, यानी सरसों का तेल में लहसुन को पका के उसको ठंडा करके उससे बच्चे की मालिश करें। फिर आता है नेज़ोक्लियर नेज़ल ड्रॉप। इसके बारे में मैंने आपको पुराने वीडियो में भी बता रखा है, अगर आपने नहीं देखा है तो तुरंत जाके देखिए। फिर आता है हॉट कंप्रेस। इसमें हल्का गुनगुना पानी डाल के बच्चे के छाती पे और पीठ पे रखने से उनको बहुत आराम मिलता है और उनका कफ भी ढीला होता है। फिर आता है स्पंज बाथ। अगर आप अपने बच्चे को नहलाना नहीं चाहते हैं तो आप इससे हल्का हल्का वॉश कर सकते हैं।